go. Keep going. That's really good. Okay. That's good, Navya. That's really good. Okay. You're swinging. Yeah, it's kind of wobbly. Careful, easy. नमस्ते मैं यूट्यूब फैमिली धरा यूएसए डायरी के एक नए वीडियो में आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। जय सिया राम, हर हर महादेव। केम छो, कैसे हो आप सब लोग? तो अगर आपने मेरा प्रीवियस वीडियो देखा होगा तो उसमें थोड़ा नॉइस क्रैकलिंग आवाज़ आ रही थी, जो कि मेरे आईफोन 16 से मैं रिकॉर्ड करती हूँ फ़ोन। तो पहले आप ये सुन लीजिए, थोड़ी आवाज़ जो क्रैकलिंग तड़ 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 जैसी आवाज़ आ रही है ना, तो वो कैसे सोल्व हुई उसके बारे में बताने वाली हूँ आगे। ये आवाज़ क्योंकि मैं रिकॉर्ड भी इससे करती हूँ, एडिट भी मेरे आईफोन से ही मैं करती हूँ, वॉइस ओवर में भी ऐसी आवाज़ आए तो वो सही नहीं रहे, राइट। तो वो आवाज़ का कुछ वो बग इश्यू नहीं था। जैसे रीस्टार्ट किया ना फ़ोन, तो एप्पल स्टोर में हम दिखाने गए थे, उससे पहले यहाँ की जो इंटरनेट फैसिलिटी है कॉमकास्ट एक्सफिनिटी, वहाँ पे दिखाया तो वो लोग बोले कि आप एप्पल स्टोर में जाइए, क्योंकि मेरा फ़ोन एप्पल अभी 1 साल नहीं हुआ है लिया है उसको, तो वो वारंटी में कवर्ड होता है। तो वहाँ पे उन लोगों ने चेक किया तो वो स्पीकर वॉल्यूम सब ठीक था। फिर रीस्टार्ट करके फिर से जब रिकॉर्ड किया तो एवरीथिंग वाज क्लियर। आवाज़ अभी वो तड़तड़ नहीं आएगी ये वीडियो में, देखो वॉइस ओवर में भी नहीं आ रही ना। फिर हो गया है दूसरा दिन। और हाँ, एप्पल का फ़ोन अगर एप्पल स्टोर में आप कराने जाओ ना तो कोई भी चार्जेस पे नहीं करते, वो आपको पे नहीं करना होता है कुछ भी। फिर शनिवार की सुबह का आपने देखा, गुवार बटेटाનું શાક रोटी मैं बना रही थी, और अभी दाबेली शाम को खाने में दाबेली बना रही हूँ। दाबेली का ये मसाला है तो वो साथ साथ में तैयार कर लेती हूँ मैं। जब कभी अगर सांझ को कहीं जाना होता है तो घर में खाना बना के जाते हैं तो सहूलियत रहती है। वैसे भी प्रेगनेंसी में भूखे भी नहीं रह सकते, और कुछ तो खाने के लिए अच्छा सा हेल्दी अगर बना हुआ होता है ना घर में, तो आप आके आराम से घर का होम मेड फूड खा सकते हो। तो ये डिनर की तैयारी कर दी थी जब हम आईफोन को ये इश्यू सोल्व करने के लिए गए थे ना। फिर कोस्को में से हमने ऑनलाइन ग्रोसरी ऑर्डर की थी, तो 2 घंटे में कोस्को में से दूध और सब आ गया, क्योंकि अभी बेबी डिलीवर होगा। फिर हस्बैंड को भी थोड़ा टाइम कम मिलेगा ऐसे ग्रोसरी के लिए बाहर जाना, और खामखा क्यों पब्लिक प्लेस में जाके कोई वायरल इन्फेक्शन हम कैच करें। उससे अच्छा है कि चेक हो जाए, ऑनलाइन ही सब घर पे आ जाता है। देखो फ्रूट्स आ गया घर पे। फिर वो सब हो गया, और फिर अभी नव्या के स्कूल के एक फ्रेंड की बर्थडे में आए थे, जो कि जिम्नास्टिक एरिया में है ये बर्थडे। तो आगे नव्या भी आपको बताएगी वॉइस ओवर में कि किस तरह से उसने बर्थडे एंजॉय किया। जिम एरिया, रॉक क्लाइंबिंग, वो माउंटेनिंग, पर्वतारोहण सब था। तो ये देखो, ये खुला आसमान है, पर वेदर है अभी -5 -10 डिग्री टेम्परेचर। लास्ट वीक से अभी फिर से टेम्परेचर थोड़ा ड्रॉप हुआ है। अगले पिछले हफ्ते अच्छा था वेदर। तो बने रहिएगा वीडियो में एंड तक। शेयर सब्सक्राइब। आज मैं जॉर्डन की बर्थ में मैं आई हुई हूँ। मैं जिम में खेल रही हूँ मैं फ्रेंड्स के साथ। जो फ्रेंड बैलून साथ हम खेल रहे हैं ने, उसका नाम है आर्या। वो मेरे साथ खेल रहे हैं। और आगे देखिए, मैं स्विमिंग करने जा रही हूँ। Into this complex. First time. बर्थडे पार्टी होस्ट की थी। उनके पेरेंट्स का मैसेज आया था कि स्विम सूट बच्चे को लेके आइए, या तो फिर अंदर पहना के आइए स्विमिंग कॉस्ट्यूम। तो नव्या ने ये टी शर्ट के अंदर स्विमिंग कॉस्ट्यूम पहना है। फिर हमने जो लॉकर रूम होता है फैमिली रूम, उसमें उनका स्विमिंग कॉस्ट्यूम और ये सब अच्छे से उनको कैप पहना दी, आँख में पानी ना जाए। और नव्या देखो इतने अच्छे से स्विम कर रही हैं। और मैं स्विम कर रही हूँ, और मैं बैक पे स्विम कर रही थी।
और मैं मेरे फ्रेंड्स साथ में खेल रही हूँ पानी में। और स्विमिंग के आप कौन से लेवल में हो? टोटल 1। और मैं बैक पैर थी, मुझे लगा कि मैं ड्राउन हो जाऊंगी। ड्राउन का मीनिंग है मैं डूब जाऊंगी, किंतु मैं ड्राउन नहीं हुई। और ये 2 फीट ही पानी है? हाँ, 2 फीट ही पानी है। गहरा पानी नहीं है? गहरा पानी बच्चों नहीं के लिए है? बच्चों के लिए। और 2 फीट लिखा है ना? हाँ, 2 फीट। तो नव्या की हाइट तो 3 फीट से अप है। हाँ, तो हेड तो बाहर ही रहेगा, डूबेगी हाँ, नहीं। हाँ। और लाइफ गार्ड भी होते हैं। हाँ, लाइफ गार्ड भी होते हैं। Parents भी मैं फेस को पानी में डाल रही थी। मुझे फील था कि मैं एक मरमेड हूँ। देखो, मैं मीनवाइल आपको यहाँ के जो स्विमिंग स्कूल्स होते हैं वो भी आपको ये वीडियो में शेयर कर रहा हूँ। तो नव्या भी एक ऐसे ही एक स्विमिंग स्कूल में जाती है। ये दूसरा लोकेशन है जहाँ पे बर्थडे पार्टी रखी थी नव्या के स्कूल फ्रेंड के पेरेंट्स ने। तो इस तरह का पूरा बहुत हाइजीनिक वे से मैन वुमेन गर्ल्स बॉयज़, देखो इस तरह का रेस्ट रूम होता है बच्चों के लिए, डायपर चेंजिंग स्टेशन और बाथरूम। क्योंकि स्विमिंग के बाद, क्योंकि स्विमिंग पूल वाला वाटर होता है वो भी आपके बॉडी में से आपको क्लीन करना ज़रूरी है। तो नव्या को फिर मैं यहाँ पे नहलाने लेके आई और कपड़े चेंज किए। और इस तरह से देखो बॉडी लोशन और हैंड वॉश अच्छे से यहाँ पे क्लीनिंग की सारी व्यवस्था होती है। ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं तो वो यहाँ पे फीडिंग भी करा सकती है बच्चे को, और डायपर चेंजिंग स्टेशन पे में डायपर भी चेंज करा सकती हैं। यहाँ पे टोवेल, लॉन्ड्री, जैसे होटल में कैसे वाइट टोवेल होते हैं वैसे लॉन्ड्री के क्लीन टोवेल रखे। जो यूज टोवेल है उसको आपको अंदर उसमें रखना है वॉशिंग लॉन्ड्री में। तो ये पूरा फैमिली लॉकर रूम है। और यहाँ से स्टार्ट होता है पूल एरिया, जो कि आपने देखा जहाँ पे बच्चे सारे एंजॉय कर रहे थे पूल पार्टी। Yeah, switch your leg, Navya. Switch your leg on the same one. Switch your leg. You can try. Use your left leg. Navya.
जो वीकेंड आपने देखा वीडियो के शुरुआत से लेके अब तक, तो वो वीकेंड हमारा बहुत ही व्यस्त रहा, क्योंकि अभी टैक्स के भी सारे डॉक्यूमेंट्स हस्बैंड को सबमिट करने हैं और मुझे डूल्हा भी सिलेक्ट करनी है। तो यही वीडियो आपने जो प्रीवियस देखा ना, उसकी समरी, उसमें जो तड़ आवाज़ आ रही थी, वो ये वीडियो में नहीं आएगी। तो वो इश्यू भी सोल्व हो गया। तो बहुत सारे काम हमने निपटाए ये वीकेंड में। और अगले हफ्ते मेरे सासू माँ ससुर जी आ रहे हैं, तो उसके लिए भी हम सब बहुत ही राह देख रहे हैं। और फिर ये, क्योंकि मेरा भी 9 मंथ ऑलमोस्ट पूरा होने वाला है, तो फिर अभी बेबी के आने के बाद तो फिर थोड़ा लाइक रूटीन भी व्यस्त हो जाएगा। पर मैं आपको अपडेट देती रहूँगी ज़रूर। और आप भी हमारी वीडियो देखिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए अपने फैमिली फ्रेंड्स में, ताकि मैं आपको नई नई इन्फॉर्मेशन के साथ नई वीडियो लेके आती रहूँ और मुझे भी मोटिवेशन मिले। और सब्सक्राइबर आप अच्छे से शेयर करोगे तभी मेरे सब्सक्राइबर 1000 तक पहुँचेंगे। आपको मेरा वीडियो का कंटेंट थोड़ा भी अच्छा लग रहा हो, भारतीय गुजराती काठियावाड़ी लाइफ आप यूएसए में देखना पसंद कर रहे हो हमारे वीडियो के थ्रू, आप हमारे फैमिली को बहुत सारा प्यार तो दे ही रहे हो, तो शेयर भी करिए फ्रेंड्स फैमिली में, ताकि लाइक एक मोटिवेशन मिले मुझे वीडियो और बनाने की, और अच्छे से अच्छा कंटेंट मैं आपके लिए लाती रहूं इसी तरह से। तो आप अपना ध्यान रखिए। और मेरे ये जो गुजराती सुविचार है, मेरी मम्मी हर रोज़ महादेव हर के साथ हर एक को भेजते हैं, तो मुझे अच्छा लगता है, इसलिए आपके साथ भी शेयर कर रही हूँ। हर हर महादेव, टेक केयर।